हेलो दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। जोहार दोस्तों, अभी 8:30 बज के पार हो गया है और हम अपना बेटी को स्कूल भेज लिए हैं और बाबू को भी तेल उल लगा के सुला दिए हैं। और दोस्तों अभी लाइट कटा हुआ है हम लोग का और अब हम नहाने जाएंगे। देखिए एकदम पूरा पलंग भी बाबू भींगा भींगा हुआ जैसा लग रहा है। लाइट आएगा तो हम इसमें दे देंगे पंखा और या कूलर चला देंगे कि इधर भी हम कपड़ा सूखने दिए हैं। ये साड़ी लेके जाएंगे हम नहाने के लिए। तो दोस्तों अभी हम जाएंगे अपना कुआं, आप लोगों को दिखाएंगे कि कितना भर गया है। बहुत ज़्यादा बारिश हुआ है हम लोग का झारखंड में, तो हम दिखाएंगे अभी आप लोगों को कितना कुआं भर गया है मेरा। और तालाब भी बगल में है दोस्तों, इतना ज़्यादा लबालब भर गया है, देखने में बहुत अच्छा लग रहा है। चलिए हम दिखाते हैं आप लोग को आज अपना तालाब, अपना कुआं। हम देखिए यहाँ साबुन सरफ वगैरह ले लिए हैं, साबुन सरफ ले लिए हैं और अब हम बाल्टी में भर लेंगे। ये हम बाल्टी में भर लिए दोस्तों। अब हम जाएंगे, हम जा रहे हैं अब। और देखिए बारिश में लाइट भी नहीं है और यहाँ पे तो इन्वर्टर से ही हम कपड़ा सूखने दे दिए हैं दोस्तों। सर देखिए साड़ी को हम किस तरह सूखने दिए हैं, इन्वर्टर से ही हम सूखने के लिए दे दिए हैं। लाइट नहीं है फिर भी, कहीं कि अभी पहनेंगे क्या। तो हम अभी जा रहे हैं नहाने के लिए दोस्तों। तो चलिए चलते हैं दोस्तों। हम कुआं आ गए हैं, देखिए हम लोग कुआं यहाँ बाल्टी रख देते हैं। देखिए कितना भर गया, हाथ में भी छू सकते हैं दोस्तों। देखिए पानी को हम छू सकते हैं लेकिन नहीं छूना चाहिए, नहीं हम लोग उठाते हैं इसको पानी हाथ से। ये बहुत भरा हुआ है, पूरा झारखंड में बहुत ज़्यादा बारिश हुआ है। आज 5 दिन के बाद धूप देखने के लिए मिला है दोस्तों। देखिए अब हम जाएंगे, हम अपना तालाब आप लोग को दिखाते हैं। चलिए देखते हैं कितना भरा हुआ है, दिखाइएगा जैसे हम बोलेंगे वो चीज़ देखिए दोस्तों हम लोग यहाँ पे बीज दिए हुए हैं, इसका क्या बोलते हैं, पत्ता गोभी और फूल गोभी का। इस तरह से ढका हुआ है, इधर पूरा ढका हुआ है, पंडाल जैसा बना दिए हैं ताकि बारिश बहुत ज़्यादा हो रहा था ना दोस्तों, इसीलिए पूरा ढक दिए हैं। बारिश ज़्यादा हो रहा था इसलिए। चलिए हम दिखाते हैं तालाब, पूरा कीचड़ भी हो गया है। हाँ लेकिन नहा रही है, बाद में दिखा दोस्तों हम नहा के आ गए हैं। हम तालाब आप लोग को नहीं दिखाने ले गए, वहाँ पे कुछ लेडीज़ लोग नहा रही थी तो उन लोग बोलने लगती कि वीडियो नहीं बनाने के लिए, इसीलिए। तो दोस्तों अभी हम खाना खाने जा रहे हैं और बाबू को लेके आएंगे ऊपर। उससे पहले देखते हैं, अगर कोई नहीं होगा तो हम आप लोग को दिखाएंगे। इतना ज़्यादा भरा हुआ हम लोग का तालाब, घर से बगल में ही है। तो हम जा रहे थे पर नहीं गए, देखे वहाँ पर कि नहा रही इसीलिए, और दिखाएँ भी नहीं आप लोगों को। तो वहाँ पर हम दिखा रहे हैं, जा रहे हैं दोस्तों। हम बाबू को ले लिए हैं, अब जा रहे हैं, वहाँ जाएंगे, दिखाने आप लोगों को तालाब। दोस्तों हम तालाब पहुँच गए हैं। देखिए हम लोग का तालाब इतना भरा हुआ है दोस्तों, एकदम नया है तालाब, एकदम न्यू है। ये कितना बहुत ज़्यादा भरा हुआ है, एकदम गड्ढा थोड़ा सा 3-4 सीढ़ी भरा हुआ है, एकदम लबालब पूरा पानी से। 3 दिन से 4 दिन से तो पूरा बारिश ही हो रहा है ना, इसलिए पूरा भर गया है दोस्तों। तो देखिए हम मेरा घर से एकदम सामने है, देखिए ये मेरा आम का पेड़ और ये रहा तालाब। ये रहा दोस्तों मेरा तालाब, और इधर देखिए इतना बड़ा है, बहुत बड़ा है। और इधर का व्यू देखिए, इधर कतरी नदी है दोस्तों, कभी आप लोग को दिखाएंगे। इधर मेरा कतरी नदी है, इस नदी में भी ले जाएंगे कभी आप लोग को दिखाने के लिए। उधर हम लोग सब्जी लगाते हैं, हम लोग का बाड़ी भी बहुत बड़ा है। तो और इधर खेत उत में धान भी नहीं लगा है दोस्तों, इस साल बारिश नहीं हुआ इसलिए धान नहीं लगा है। और यहाँ तालाब का पानी भी अभी साफ़ ही है दोस्तों। यहाँ सुबह तो नहा रही थी लेडीज़ लोग, आप लोग को बताए थे कि यहाँ पे नहा रही है सबको, इसीलिए हम नहीं दिखाए थे। तो आई होप कि आप लोग को मेरा वीडियो पसंद आया हो। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कमेंट शेयर करिएगा, और चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। फिर मिलेंगे दोस्तों नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।